ਸੀ ਐਡੇ ਚੰਗੇ ਉਪਰਾਲੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਨੰਬਰ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਓ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਮੈਸੇਜ ਪੂਰਾ ਮਿਲ ਸਕੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜੀ ਮੁਹਿੰਮ ਚਾਲੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁਹਿੰਮ ਚਾਲੂ ਕੀਤੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਥਰੂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦਰਸ਼ਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰਿਆ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਔਰ ਇਹੀ ਸਨੇਹਾ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੁਹਿੰਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਚ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ ਸੌ ਖਾ ਖਵਾਈ ਗਈ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਆਨਰੇਬਲ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਔਰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਘਰ ਬੈਠੇ ਸੌ ਖਾਨ ਔਰ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰੀ ਅ ਮਨੀਸ਼ ਸੋਦੀਆ ਜੀ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰਨਗੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਯੁੱਧ ਨਸ਼ੇ ਕੇ ਵਿਰੁੱਧ ਜੋ ਚੱਲ ਰਹਾ ਹੈ ਉਸਮੇਂ ਅੱਜ ਕਾ ये कार्यक्रम एक बहुत बड़ा कदम है और एक नया कदम है क्योंकि पिछले एक डेढ़ महीने से जैसे हम देख रहे हैं कि नशे के कारोबारियों के खिलाफ जो लोग नशे वालों को प्रोटेक्शन देते हैं जो लोग इसका धंधा करते हैं जो इससे पैसा कमाते हैं उनके खिलाफ पुलिस ने बहुत सख्त कार्रवाई की है और मैं पंजाब पुलिस को इसके लिए बधाई भी देता हूँ कि उन्होंने इतनी सख्त कार्रवाई करते हुए एक टेरर खड़ा किया है नशे के कारोबारियों में कि या तो नशा छोड़ दो नशे का कारोबार छोड़ दो नहीं तो पंजाब छोड़ दो नहीं तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी ये एक कदम है लेकिन इसके लिए पूरे समाज को खड़ा होना जरूरी है विशेष रूप से आने वाली पीढ़ी को खड़ा होना जरूरी है इसके लिए भगवंत मान सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है आज और मैं मान साहब को भी बधाई देता हूँ मुख्यमंत्री जी को इसके लिए कि पं आज से पंजाब के हर एक बच्चे को शपथ दिलाई जा रही है इसका कार्यक्रम शुरू हुआ आज यहाँ से कि वो नशा नहीं करेगा अपने आसपास अपने परिवार में किसी व्यक्ति को नशा करने से रोकेगा अगर कोई उधर प्रम्प्ट हो रहा है तो और साथ साथ अगर आसपास कोई नशे का कारोबार कर रहा है कहीं कोई नशे का धंधा चला रहा है तो उसके बारे में सरकार को भी सूचना देगा क्योंकि नशा मुक्त पंजाब उस बच्चे की भी जरूरत है जो कल बड़ा होकर युवा होकर हमारे बीच रहेगा तो आज न सिर्फ बच्चों को शपथ दिलाई गई बल्कि करीब पंद्रह हज़ार बच्चों ने लुधियाना के मार्केट में अवेयरनेस कैंपेन निकाला है जिसमें एन सी एन सी सी के बच्चों ने मार्च पास किया है परेड की है और एन एस एस के बच्चों ने बहुत सारे कॉलेज़ के बच्चों ने बहुत सारे एन जी ओ से जुड़े हुए और बच्चों ने मिल के लोगों को शपथ दिलाई है अपने हाथों से शपथ दिलाई है कि भाई आप खुद शपथ ली और फिर सबको शपथ दिलाई है तो ये एक बड़ा कदम है कि जो बच्चा पंजाब के स्कूलों में है कॉलेज में है वो नशे को नहीं शिक्षा को चुने वो नशे के कारोबार को नहीं ईमानदारी के मेहनत के कारोबार को चुने उसके लिए हम अगली पीढ़ी को तैयार कर रहे हैं एक तरफ पुलिस अपना काम कर रही है एक तरफ समाज और शिक्षा अपना काम कर रही है तो उसमें संजय सिंह काफी बोल चुके हैं धन्यवाद के खिलाफ कैसे कार्रवाई की हम लोगों की जो नशा बेचने वाले इतना बड़ा आज तक किसी सरकार ने नहीं किया कि उनके घर तोड़ेगे क्यों तो घर क्यों तोड़ेगे कि लोगों को गलत लट लगा कर उन्होंने ये नशा बेचना शुरू किया तो पंजाब सरकार ने पंजाब पुलिस ने उन लोगों के घर भी तुड़वाएगे क्योंकि उन्होंने सरकारी जगहों पे बनाए हुए घर सारे तोड़ेगे तो अब सरकार सीधा चेतावनी दे रही है इन लोगों को पंजाब पुलिस दे रही है कि या तो नशा बेचना बंद कर दो या पंजाब छोड़ दो सर जेडी आगे कैसे इस मुहिम को ये ये मुहिम ऐसे ही कंटिन्यू चलती रहेगी ਹਮ ਪੰਜਾਬ ਮੇ ਨਸ਼ਾ ਵਿਕਨੇ ਨਹੀਂ ਦੇਂਗੇ ਨਾ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਨੌਜਵਾਨੋ ਕੋ ਇਸ ਨਸ਼ੇ ਮੇ ਲੱਗਨੇ ਦੇਂਗੇ ਸੋ ਇਹ ਮਹਿੰਮ ਕੰਟੀਨਿਊ ਚਲਤੀ ਰਹੇ ਸੋ ਜੀ ਮਾਨ ਸਰੋਤ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਕਿ 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੰਬਾ ਜਿਹੜੇ ਕੈਨਿੰਗ ਕਰਕੇ ਡਰਾਈਵ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜੀ ਕਰੋ ਤੱਕ ਰਾਹਤ ਜੜੀ ਹੈ ਸਰ ਰਾਹਤ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਾਮਾ ਦੇ ਬੱਚੇ ਮਰਨੋਂ ਬਚ ਜਾਣ ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਮਾਮਾ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬਚੇ ਨੇ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਬੱਚੇ ਦਵਾਈ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ हजारों नशा नशा तस्कर पंजाब भज रहे पूरी पंजाब पंजाब पुलिस तो पूरी हर पर जो भी जो चल रही है उस पर कार्रवाई करेगी कर भी रही है और करेगी थैंक यू